Our today chapter name is quadratic equation. This chapter is in class 10th. In this video, we will deal first two exercise of the book. Or remaining two exercise hain, wo hum next video mein cover karenge. That is part two of this chapter, right? So in this chapter, what we will cover what is the meaning of quadratic equation. This is my first point. Then I will talk to you or explain to you different method of factorization, and last may we will do exercise. So in exercise there are only two exercise, 4.1 and 4.2. so let me start with the next one. Okay, the first is, what is the meaning of quadratic equation? I hope you remember from class 9th that a polynomial with the degree 2, देखिए degree जो होता है ना, degree होता है power. किसी polynomial की अगर degree 2 होती, highest जो power है होती है ना, उसको degree कहते हैं, उसको हम quadratic equation कहते हैं. Equation किसको कहते हैं? Equation कहते हैं जिसमें equal to का sign हो. For example, if I talk to you कि भाई x plus 3 is a equation, no, this is not a equation. If x plus 3 is equal to 10 हो जाए, equal to sign is there, this is a equation. But our topic is quadratic equation. General form है quadratic equation की, we write in this way, a square bx plus c. And is a is coefficient of x square. ये जो b है coefficient of x है. And there is only one condition. For a quadratic equation, a should not be zero. अगर a zero बन गया, तो ये quadratic equation बनेगा ही नहीं, ये linear बन जाएगा. Let me explain different types. In polynomial, ना, if highest power is one, if degree is one, that is called linear equation. For example, if there is no degree, definitely the one is there. So highest power यहाँ one है, and if we will draw the graph of linear, ना. It will come straight. I hope this we have already done in our previous chapter. Now our chapter name is quadratic equation. I already told you, if highest power is 2, that is called quadratic equation. Here x square jo hai, uski degree 2 hai. And you know what about graph? Quadratic graph will be either parabolic one. I hope you remember parabola. And parabolic graph, when we throw a stone, the path of the stone will be parabolic. This is in our syllabus, but cubic is not in our syllabus. This is for your information. If highest degree is 3, yahan pe degree 3 hai, so it is a cubic one. It is the factorization of cubic was in class 9th polynomial chapter. This is not at all in our class, but the only for information, if highest power is 4, then we call it biquadratic. It was in maths quiz. I hope you understand. So let's focus more on quadratic equation. So let's start. Our next slide will deal first question of quadratic equation chapter. So let me explain ki hota kya hai. First, dekhi, maine yahan pe likha hai ki before you make any decision ki whether the equation is quadratic or not, I have written a note. First simplify, then take decision. It mean, if I simple, let me do the first part here, first question mein. What I will do, I will apply identity here. X k square plus b, yahan pe jo identity use ho rahi hai, wo hai a plus ka whole square, and that is equal to a square plus 2ab plus b square. I have same identity, let me apply. A is x, x square plus b square, 1 ka square plus 2ab, yani ki 2 into x into 1. On the right hand side, I will open this 2 into x, 2x, 2 into minus 3, minus 6. When now I will take, this is implies that sign. Ye sign tab use hota hai, one equal to is already going on. So what we will do now here, ye dono terms main le aata hun left side mein. So on transposing x square plus 1 plus 2x, aur here it will be, ye jo term hai yahan pe ho jayegi minus ka 2x. और ये जो माइनस सिक्स है यहां पे आ जाएगा प्लस का सिक्स. ऑन द राइट हैंड साइड आई एम गेटिंग जीरो. सो ऑन सिंप्लीफिकेशन आई थिंक दीज टू आर कैंसिल आउट, सो आई एम लेफ्ट विद एक्स स्क्वायर प्लस 7 इज इक्वल टू जीरो. नाउ डिसाइड व्हाट इज द हाईएस्ट डिग्री हियर. हाईएस्ट डिग्री इज 2, सो इट इज ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन. आप जो डिसीजन देंगे यहां पे वो देंगे ऑन सिंप्लीफिकेशन. आई होप ये क्लियर हो.
जनरली बच्चे जो कंफ्यूज होते हैं ना वो बहुत जल्दी में आंसर दे देते हैं, लाइक इन दिस केस ऑल्सो. एट क्वेश्चन आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू. अगेन दिस फर्स्ट स्टेप इज सिंप्लीफाई. देखिए यहां पे x माइनस टू है ना, इसका क्यूब है. आई होप आपको a माइनस बी का जो आइडेंटिटी है वो रिमेंबर होगा. a माइनस बी की आइडेंटिटी था a क्यूब माइनस बी क्यूब माइनस थ्री ए बी और a माइनस बी. सो विद द हेल्प ऑफ आइडेंटिटी लेट मी ओपन दिस, यानी कि x क्यूब माइनस टू का क्यूब माइनस थ्री इंटू एक्स इंटू टू और x माइनस टू. लेट मी फर्दर मल्टीप्लाई दीज टू. सो मेरे राइट हैंड साइड में आ जाएगा एक्स क्यू माइनस एट माइनस में आई विल मल्टीप्लाई दिस थ्री टू जा सिक्स और ये हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वेयर. सो ये सिक्स एक्स है, सिक्स एक्स माइनस टू है तो ये प्लस का हो जाएगा ट्वेल्व एक्स. और इन आवर लेफ्ट हैंड साइड व्हाट इज हियर, ये हमारा जो लेफ्ट हैंड साइड था ये था एक्स क्यूब माइनस फोर एक्स स्क्वेयर माइनस एक्स प्लस वन. सो लेट मी राइट हियर, मैं इसको वापिस एक बार लिख लेता हूं, फोर एक्स स्क्वेयर माइनस एक्स प्लस वन. मेरा जो नेक्स्ट स्टेप है ना वो है ऑल टर्म्स आई विल ट्रांसपोज ऑन द लेफ्ट साइड. सो ऑन ट्रांसपोजिंग व्हाट आई विल गेट, एक्स क्यूब, या फिर ट्रांसपोज किया तो एक्स क्यूब और यहां पे प्लस का एक्स क्यूब है तो माइनस का एक्स क्यूब होगा. नाउ दिस इज माइनस फोर एक्स स्क्वेयर, ये माइनस फोर एक्स स्क्वेयर है. यहां से व्हेन सिक्स विल कम इट विल बिकम प्लस का सिक्स एक्स स्क्वेयर. दी आई एम राइटिंग लाइक टर्म टूगेदर. ओके सो हियर इट माइनस एक्स एज यूजल, बट हियर देर इज नो, दिस इज अ प्लस का ट्वेल्व एक्स तो ये माइनस का ट्वेल्व एक्स हो जाएगा. राइट सो वन यहां पे है सो अगर राइट एज इट इज माइनस एट अगर आएगा वहां पे तो प्लस एट हो जाएगा. आई होप देर इज नो प्रॉब्लम टिल नाउ. दीज टू आर कैंसिल आउट. सो व्हाट इज लेफ्ट हियर, टू एक्स स्क्वेयर, फ्रॉम दिस थर्टीन एक्स, फ्रॉम दिस नाइन. नाउ टेक डिसीजन, पहले सिंप्लीफाई किया, अब व्हाट इज द हाईएस्ट पावर हियर, यहां पे जो डिग्री है वो टू है सो देयर फोर इट इज ए क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल. जनरली बच्चे पहले आंसर लिख देंगे तो रोंग होगा. सिमिलरली इस केस में आप सिंप्लीफाई करोगे, दिस इज ऑल्सो ए क्वाड्रेटिक, इट वॉज इन बोर्ड एग्जाम. आई होप क्वाड्रेटिक का मीनिंग क्लियर होगा. रिमेनिंग क्वेश्चन यू विल डू योर ओन. लेट्स प्रोसीड फर्दर. जो नेक्स्ट टास्क है हमारा वो है स्टेटमेंट सम है. व्हाट इज द क्वेश्चन हियर, कहते रिप्रेजेंट द फॉलोइंग सिचुएशन इन क्वाड्रेटिक इक्वेशन. हमें सोल्व नहीं करना है, हमें सिर्फ क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना है इस स्टेटमेंट को पढ़ के. ये है यूज ऑफ क्वाड्रेटिक डे टू डे लाइफ, ये स्टेटमेंट है. व्हाट इज द स्टेटमेंट, कहते एरिया ऑफ रेक्टेंगल, दिस इज यहां पे एरिया गिवन है हमें 528 मीटर स्क्वेयर. ओके एंड लेंथ इज वन मोर देन ट्वाइस इज ब्रेथ. देखिए ये क्वेश्चन में ना दो वेरिएबल से भी कर सकता हूं, राइट, बट क्वेश्चन में हमें क्वाड्रेटिक है, क्वाड्रेटिक में तो वन वेरिएबल होता है तो ओनली आई विल टेक वन वेरिएबल. नाउ इन लेंथ और ब्रेथ, स्मॉलर ब्रेथ है ना सो ऑलवेज टेक स्मॉलर पार्ट एज एक्स, वो इजी रहता है. मैंने इसको एक्स अज्यूम किया. सो व्हाट इज लेंथ इन दिस केस, लेंथ इज वन मोर, मोर होता है प्लस, वन मोर देन ट्वाइस इट्स ब्रेथ, यानी कि ट्वाइस मीन टू टाइम, ट्वाइस इट्स ब्रेथ यानी कि आई विल टेक ट्वाइस ब्रेथ. ओके व्हाट आई विल डू इन प्लेस ऑफ ब्रेथ, लेट मी राइट ओनली एक्स ओनली बिकॉज आई कंसिडर एक्स एज ए ब्रेथ. ये मेरा हो जाएगा टू एक्स, वन मोर, वन एड कर दिया मैंने. आई होप दिस इज ओवर. नाउ द क्वेश्चन इज फन, वी नीड टू फाइंड द लेंथ एंड ब्रेथ. सबसे पहले एरिया गिवन है 528 और हमें पता है एरिया जो होता है वो लेंथ इंटू ब्रेथ है. सो इन दोनों का प्रोडक्ट 528 है, इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे x और ये हो जाएगा 2x plus 1. Multiplication is equal to what? 528. When I will multiply x into 2, this will be 2x square. अच्छा x into 1, this will be plus x. Now on transposing, this will come on the left hand side. ये this is a quadratic equation we have. हमसे पूछा था what is a quadratic equation? This is a quadratic equation. One suggestion for you is before refer my answer, please pause the video, then simplify and then कंटिन्यू द वीडियो. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. देखिए सेम क्वेश्चन है. व्हाट इज द क्वेश्चन हियर, कहते हैं रिप्रेजेंट अगेन इन द फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. यहां सोल्व नहीं करना है. कंजुकेटिव मीन कंटिन्यूअस. मैथ्स में हम कंटिन्यूअस नंबर को वी कॉल कंजुकेटिव, लगातार. फॉर एग्जाम्पल 2, 3 कंटिन्यूअस है, 7, 8 कंटिन्यूअस है, 8, 9. आई होप यू गॉट इट. कहते हैं प्रोडक्ट, प्रोडक्ट होता है मल्टीप्लीकेशन.
टू कंजुकेटिव में वन का गैप होता है, अगर मैं फर्स्ट कंजुकेटिव को एक्स ले लेता हूं तो नेक्स्ट हो जाएगा एक्स प्लस वन. ये कहते हैं टू कंजुकेटिव प्रोडक्ट इज 306. ये हमें 306 दे रखा है, बट प्रोडक्ट का मीनिंग तो मल्टीप्लाई होता है, यानी कि फर्स्ट नंबर मल्टीप्लाई बाई सेकेंड नंबर एंड दिस इज इक्वल टू 306. ओनली पार्ट लेफ्ट इज इनको मल्टीप्लाई करो एक्स स्क्वेयर, ये एक्स है इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा एक्स, और जो 306 है हम इसको ले आएंगे लेफ्ट साइड में, एक्स स्क्वेयर माइनस एक्स माइनस 306. दिस इज अवर क्वाड्रेटिक इक्वेशन. आई होप जो आपने पोज करके किया होगा यही आया होगा आपको. ये इंप्लाइज का साइन होता है, ये हम तब यूज करते हैं व्हेन वन इक्वल टू इज ऑलरेडी गोइंग ऑन. ये देखिए इक्वल टू यहां पे जा रहा था. लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. अगेन पोज द वीडियो इफ यू नो, पहले आप सिंप्लीफाई करो फिर मेरा रेफर करना. सेम करते हैं, कहते हैं भाई रिप्रेजेंट क्वाड्रेटिक फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है. रोहन है, रोहन की मदर है, अधिक स्मॉलर किसकी एज होगी रोहन की, तो मैंने हमेशा बोला है जो स्मॉलर है ना उसको एक्स लेते हैं. प्रेजेंट एज पूछी हमसे, लेट प्रेजेंट एज ऑफ रोहन एक्स ले लिया मैंने. रोहन मदर इज 26 ओल्डर, देखिए ओल्डर में यानी कि मुझे ऐड करना है एक्स प्लस 26, ये ईएस लिख लेता हूं मैं. आई होप यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. नाउ द क्वेश्चन इज प्रोडक्ट ऑफ देयर एजेस, बट क्वेश्चन इज 3 years फ्रॉम नाउ. देखिए 3 साल के बाद की बात कह रहा है, सो 3 साल के बाद की बात है. एड 3, एक्स में एड करेंगे एक्स प्लस 3 हो जाएगा रोहन की एज. मदर की एज क्या हो जाएगा इसमें अगर एड करेंगे तो, मदर की 26 है ना, इसमें मैंने 3 एड किया तो मदर एज विल बी एक्स प्लस 29. नाउ द क्वेश्चन इज इन दोनों का प्रोडक्ट एक्स प्लस 3. क्वेश्चन क्या है, एक्स प्लस 3 फर्स्ट और एक्स प्लस 29. प्रोडक्ट ऑफ दीज टू इज इक्वल टू 360. ये हमें क्वेश्चन में गिवन है. लेट मी मल्टीप्लाई. आई होप बाइनोमियल का मल्टीप्लीकेशन यू नो. दिस एक्स विल मल्टीप्लाई द होल ब्रैकेट ऑफ एक्स प्लस 29. ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा. नाउ 3 विल मल्टीप्लाई विद एक्स प्लस 29. एंड मे प्लीज आई मेक श्योर यहां मैं 360 लिखना भूल गया, सो हियर विल बी 360. वन सजेशन इज प्लीज टेक केयर ऑफ द स्टेप्स. एक्स इंटू एक्स इट इज एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स इंटू 29, दिस इज 29x. ओके नाउ गो फॉर दिस एक्स इंटू दिस, दिस इज 3x एंड 3 इंटू 29. इफ आई मल्टीप्लाई दिस विल बी 87. ओके सो दिस इज 360. नाउ आई विल राइट देर इज ओनली वन टर्म ऑफ एक्स स्क्वेयर, ये एक्स स्क्वेयर हो गया. 29 और 3, दिस विल बी 32x एंड दिस इज 87. दिस इज when I will write 87 or 360 will be of negative. So this is my quadratic. Let me last step ho jayega x square plus 32x. Aur inko main 360 mein minus ka aayega. 87 agar main minus karta hoon, to ye ho jayega 5, 15 mein se 7, 273. Minus x square plus 32x minus 273. This is the quadratic which I am looking for. I hope this is clear to you. So our first task was this one. And this is the fourth part of our question. I hope this is the last round of exercise. Question is again the form the quadratic polynomial. Read it carefully. Generally in this question, student make the mistake. What is the question? There is a journey of 480 kilometer. Let me write 480 kilometer here. If the speed had been 8 km less, speed को कम कर देते हैं 3 घंटे ज्यादा लगते हैं. Question is find the speed of the train. So we need to find the speed of train, but हमें quadratic ही बनाना है, solve नहीं करना है. जो निकालना है always take that x. Let the speed of train is x km per hour. इसको मैंने ये माना. देखिए 8 km अगर less कर देते हैं new speed, मैं x minus 8 कर देता हूं. आई होप यहां तक आपको कोई डाउट नहीं होगा. लेस मीन माइनस कर दिया. अब मुझे 480 किलोमीटर इज द डिस्टेंस, मुझे टाइम निकालना है. देखिए मैं ये टाइम ले लेता हूं ओल्ड टाइम. ये जो ओल्ड टाइम टी मतलब टाइम, ओल्ड यानी कि टाइम का जो फार्मूला होता है ना, आई होप ये ट्रायंगल आपने लोअर क्लासेस में करी होगी. ये ट्रायंगल थी डी और यहां पे था एस टी. मुझे डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस तो होता है स्पीड इंटू टाइम, राइट. अगर मुझे टाइम निकालना है, ये टी निकालना है, तो ये हो जाएगा डी बाई एस. आई होप दिस ट्रायंगल आपको ऑलरेडी आती होगी. सो लेट्स स्टार्ट. डिस्टेंस 480 है और टाइम स्पीड जो है वो एक्स है.
This is my first equation. In case of new speed, तो नया time निकाल लेते हैं. अच्छा, new speed है वो less कर दी, तो distance तो वही कितना होगा, 480. और what is the time here, speed here, x minus 8. Well, we know ये जो time है ये more है. अब हमें question में mention है कि difference is 3 hours. Mean t new में से t अगर मैं old minus करता हूँ 3 hours है. ये क्वेश्चन है. अब क्वेश्चन के फ्रेम करेंगे हम इक्वेशन, यानी कि 480 न्यू, यानी कि ये वाला माइनस एक्स माइनस 8 माइनस 480 डिवाइड बाई एक्स, दिस इज इक्वल टू 3 आवर्स. ये क्वेश्चन नाउ आप फर्दर सोल्व करेंगे. 480 मैंने कॉमन ले लिया, राइट, एंड एलसीएम ऑफ दिस टू विल बी, यहां पे एक मिनट मैं इसको एक स्टेप ज्यादा ही कर देता हूं बिकॉज दिस इज smaller space here, but let me write. If I'll take 480 common, it will appear like this: x minus 8, 1 minus x, or 3 on the right hand side. So what I will do next here, I will take LCM. 480 will be as it is outside. जब मैं LCM लूंगा तो यहां से आएगा. LCM नहीं आए तो आप denominator को simply multiply कर दीजिए. मैंने मल्टीप्लाई किया, ये जो x है ये 1 के साथ मल्टीप्लाई होगा एज इट इज है, ये जो x माइनस 8 है ये इस 1 के साथ मल्टीप्लाई होगा, माइनस बाहर है तो ये चेंज हो जाएगा. आई होप ये आपको समझ में आया होगा. दिस इज 3, सो दीज टू आर कैंसिल आउट, सो वी आर लेफ्ट विद 480 इंटू 8, और नीचे हमारा बचा वो बचा एक्स स्क्वेयर माइनस 8x, और यहां पे बचा 3 इंटू 1. जब मैं इनको सिंप्लीफाई किया, मैं यहां पे लिख देता हूं सिंप्लीफाई करने पर, मेरा जो क्वेश्चन बना वो बना है सिंप्लीफाई करने पर 3x² - 24x, और यहां पे इक्वल टू बना 3840. सो दिस इज डिविजिबल. देखिए आपने नोट करा, दिस इज डिविजिबल बाय 3. तो व्हाट आई विल डू, मैं तीनों टर्म्स को यानी दोनों साइड को 3 से डिवाइड कर दूंगा. 3 से डिवाइड करने पर आवर आंसर इज एक्स स्क्वेयर माइनस 8x, और यहां पे इसको अगर मैं ले लेता हूं तो माइनस का ही हो जाएगा, ये हो जाएगा 1280. सो दिस इज माय क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर विच आई एम लुकिंग फॉर. आई होप यू नो गुड. विद दिस आवर फर्स्ट एक्सरसाइज ओवर. नाउ लेट मी टॉक अबाउट मीनिंग. इन सेकेंड एक्सरसाइज हम बात करेंगे व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फैक्टराइजेशन. I think sixth onwards you are reading this topic. Factorization meaning होता है to split up, break up करना. आपने number का याद है 15 का split, factorization क्या होगा 5 into 3, break कर देना. अच्छा, in case of quantity क्या होगा, quantity का होगा इसको दो power है तो दो bracket बनेंगे, इनको दो bracket में break करना is called factorization. And when we multiply these two ना, again x square plus 5x plus 6 will appear. In our chapter there are 3 method available to us. First is middle term splitting method, we will do in this exercise. Second is completing square method, this is only new in 10th standard. And third is quadratic formula, my favorite, best method. Aap kahin pe bhi atak jao, quadratic formula will always have. So middle term is not a new thing, we have already done. Let's next slide mein hum iski baat karenge, iske bare mein detail mein padhte hain. कंप्लीटिंग स्क्वेयर कब करते हैं, व्हेन मिडल टर्म स्प्लिटिंग मेथड फेल. देखिए इस क्वेश्चन में देखिए एक्स स्क्वेयर प्लस ए, इसमें हम मिडल टर्म से नहीं कर सकते. जब ये फेल हो जाता है देन वी टेक कंप्लीटिंग स्क्वेयर मेथड. बट यू नो कंप्लीटिंग स्क्वेयर मेथड में बच्चे सैड कि सर इट इज टू लेंथी. सो बच्चों को अभी जो फेवरेट बन जाता है लेटर ऑन वो है क्वाड्रेटिक फार्मूला. तो सबसे पहला हमारा काम है, मैं इस वीडियो में सिर्फ पहले वाला करता हूं, यानी कि सेकंड एक्सरसाइज जो है उसमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग है, उसके बारे में बात करते हैं. ओके, सो लाइट इन दिस केस मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड, आई लेट मी रिकैप्चुलेट इफ यू फॉरगेट. यहां पे मैं फर्स्ट क्वेश्चन ले लेता हूं, देन वी विल टेक फोर्थ. फर्स्ट क्वेश्चन में पहला स्टेप क्या है, आपको राइट साइड में रफ में सम या प्रोडक्ट लिख लीजिए. रफ नहीं है तो राइट साइड में लिख दीजिए. सम और प्रोडक्ट लिख दिया. सम होता है कोफिशियंट ऑफ एक्स, यहां पे तो माइनस 3 है, और प्रोडक्ट होता है एक्स स्क्वायर और कॉन्स्टेंट टर्म, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो -10 आया. अब क्वेश्चन इज वी हैव टू, देखिए आपको आई होप यू रिमेंबर, टू नंबर बताने जिनका प्रोडक्ट -5 -10 हो और सम -3 हो. तो दो नंबर है माइनस का 5 और 2,
इनको हम ऐड करेंगे तो -3 आएगा, मल्टीप्लाई करेंगे -10. सो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मीन फर्स्ट टर्म एज इट इज रहेगा, मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है, मेथड का नाम है. तो इन प्लेस ऑफ -3x आई विल राइट माइनस का 5x और प्लस का 2x, और -10 विल बी एज इट इज. आई होप दिस इज नॉट अ न्यू थिंग टू यू. क्लियर? नाउ आई विल टेक दीज, फ्रॉम दीज x इज कॉमन, सो x माइनस 5 इज लेफ्ट. From these two term, plus 2 is common, x minus 5. Please make sure these two bracket will be same. Then only your question is correct. Okay? So question is, x minus 5, jo same bracket hai, isko bahar le liya. Yahan se bacha x, aur yahan se bacha plus 2. And this is equal to 0. Hamara question kya hai? Find the roots. Roots hote hain wo value jo put karne par 0 banaye. Dekhi, inka product 0 hai. प्रोडक्ट जीरो है, इसका मतलब या तो पहला नंबर जीरो होगा या सेकेंड नंबर जीरो होगा. फर्स्ट नंबर जीरो रखा तो मुझे फर्स्ट वैल्यू मिली x की, x इक्वल टू 5. इसको जीरो रखा तो मुझे मिला x इक्वल टू -2. जो मेरे रूट्स हैं वो मुझे दो रूट्स मिल गए, यानी कि 5 और -2. दो ही रूट्स क्यों आए? क्योंकि पावर 2 है. जितनी पावर होती है हाइएस्ट उतने ही रूट्स होते हैं. एग्री? नाउ द क्वेश्चन इज, I hope this is clear to you. This you will do your own. But generally, students said, ki, sir, please do this on the board. They face difficulty in this friction part. What I will advise you, the first step is to remove friction. How we can remove? Aap ek kaam kariye, multiply both side by 8. Theek hai? Now, if I multiply both side by 8, this will be 2x square minus x plus 1 by 8. और ये हो जाएगा 8 इंटू 0. एलसीएम से भी हम कर सकते थे, बट दिस मेथड जनरली स्टूडेंट से कि सर दिस इज इजी. मल्टीप्लाई दिस 8 टू जा, दिस इज 16x स्क्वायर माइनस 8x. नाउ व्हेन यू मल्टीप्लाई विद दिस ना, 8 इंटू 1 बाई 8, ये 1 ही बचेगा और ये 0 बन गया. आई होप आपका पहला पार्ट ओवर हो गया, यानी कि आपने फ्रैक्शन हटा दिया. नाउ व्हाट इज अ सम हियर? ये देखिए सम है x का कोफिशियंट -8 है. व्हाट इज को प्रोडक्ट? 16 और ये तो आइडेंटिटी से भी हो जाता है. प्रोडक्ट जो है वो 16 इंटू 1 किया तो 16 आया. तो दो नंबर जिनको ऐड करें तो ये आए, और प्रोडक्ट करें तो 16 आए. वेल आई थिंक जिनको पता है वो दो नंबर हो जाएंगे माइनस का 4 और माइनस के 4, दो ही ले लेते हैं. तो दोनों सेम नंबर है, इनको ऐड करने पर, मल्टीप्लाई करने पर. दूसरा एक और तरीका, ये एक आइडेंटिटी भी बन जाती है. मैं आइडेंटिटी से करता हूं यहां पे, ये बनता है 4x का होल स्क्वायर. ये लोअर क्लासेस में बना, इसको मैं लिख सकता हूं 2 इंटू 4x इंटू 1, और इसको मैं लिख सकता हूं 1 का स्क्वायर. आई होप यू रिमेंबर ये आइडेंटिटी. इन 9th स्टैंडर्ड वी हैव डन दिस आइडेंटिटी आई एम यूजिंग. इफ समबडी कंफ्यूज लेट मी राइट, ये होता है a प्लस b होल स्क्वायर. एग्री? सो ये क्या हो जाएगा, a की जगह पे यहाँ पे ये हो जाएगा 4x. सॉरी आई थिंक मिस्टेक, यू नो व्हाट इज अ मिस्टेक? मिस्टेक ये इसकी नेगेटिव है. सो नेगेटिव है तो मुझे यहाँ पे a माइनस b लिखना पड़ेगा, राइट? a माइनस b होल स्क्वायर. सो ये हो जाएगा 4x माइनस का होल स्क्वायर. वेल दिस इज इक्वल टू टू ब्रैकेट 4x माइनस 1 और 4x माइनस 1. इन दोनों को मैं जीरो के बराबर रखता हूं तो मेरा यहां पे 4x माइनस 1 जीरो रखूंगा तो x की वैल्यू जो है वो आ जाएगी 1/4. ओके? और यहां पे भी x की वैल्यू 1/4 आ जाएगी क्योंकि सेम ही ब्रैकेट है दोनों. सो टू रूट्स क्या हो जाएंगे इसमें? टू रूट हो जाएंगे 1/4. यहां लिख देता हूं मैं, ये जो ब्रैकेट में रूट्स आर 1/4 और 1/4, दीज आर द टू रूट्स. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ विद दिस आवर सेकेंड क्वेश्चन में ना, दिस इज अ क्वेश्चन वेयर स्टूडेंट आस्क मी, सर अंडर रूट वाला बता दीजिए, दे फाइंड डिफिकल्टी इन दिस. सो लेट मी एक्सप्लेन. मिडिल टर्म कहता है सम की जगह पे लिख दीजिए एक्स का कोफिशियंट, इनको मल्टीप्लाई कीजिए. टू इनको मल्टीप्लाई किया जाए, रूट टू रूट टू, तो टू होता है तो 10 आ गया. अब ऐसे दो नंबर जिनका प्रोडक्ट 10 हो और सम है वो 7 हो, द नंबर आर 5 और 2. सो व्हाट आई विल डू, रूट टू एक्स के एज इट इज आई विल राइट. 7 को मैंने ब्रेकअप किया 5x प्लस 2x, एंड दिस नंबर इज एज इट इज 5 रूट 2. सो व्हाट इज कॉमन हियर?
वेल देर इज नथिंग कॉमन. आई थिंक इफ आई टेक एक्स, यहां से मैं एक्स कॉमन ले लेता हूं, ये बनेगा रूट टू एक्स प्लस फाइव. आई होप यहां तक क्लियर. नाउ इन दिस केस व्हाट इज कॉमन, सी द वन सजेशन आई विल गिव यू, दिस इज अ स्टेप वेयर स्टूडेंट मेक द मिस्टेक. टू को कैन आई राइट रूट टू इंटू रूट टू, सो दिस टू आई कैन राइट रूट टू इंटू रूट टू. इफ आई विल राइट देन रूट टू इज कॉमन, सो आई विल डू रूट टू, मैंने कॉमन लिया. सो वट इज लेफ्ट फ्रॉम हियर, रूट टू एक्स प्लस फाइव इज लेफ्ट. सी रिमेंबर वन थिंग, दीज टू ब्रैकेट विल बी सेम. इफ दीज टू ब्रैकेट आर सेम, इट मीन यू आर डूइंग करेक्ट. आई थिंक नेक्स्ट इज इजी. दिस कॉमन ब्रैकेट आई विल टेक वंस, सो दिस आई टू कॉमन. सो फ्रॉम दिस एक्स इज लेफ्ट, फ्रॉम दिस रूट टू इज लेफ्ट एंड दिस इज इक्वल टू जीरो. सो एवरी ब्रैकेट, देखिए रूट निकालने के लिए व्हाट आई विल डू, आई विल पुट दिस इक्वल टू जीरो. नाउ व्हाट आई विल डू इन दिस केस, एक्स प्लस रूट टू दिस इज इक्वल टू जीरो. सो हियर आई विल गेट रूट टू एक्स इज इक्वल टू माइनस फाइव और एक्स की वैल्यू मुझे मिली माइनस फाइव अपॉन रूट टू. आई कैन रेशनलाइज ऑल्सो, इन दिस केस आई विल गेट माइनस रूट. ओके, सो इफ आई डू रेशनलाइजेशन, आई होप आपको पता होगा, इसको मैं रूट टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं ऊपर नीचे. सो माई आंसर विल बी माइनस फाइव रूट टू अपॉन टू. सो दीज आर द टू जीरोज. आई होप दिस यू विल डू. Only thing I will write here is sum. In place of sum, what will come? Minus 20. In place of product, what will come? 1 into 100. 100. So, two number, jinka product and sum, ye ho. I hope minus 10 or minus 10. These are the two number. So, this is I'm leaving to you as a homework or classwork. This is one hint I will give you. Identity से I can also do. This I can write in 10x square. This I can write 10x into 1. Or this is 1 square. Okay? So identity से बन जाएगा 10x minus 1. Okay? And I hope if it is power 2, ये मैंने ही कर दिया. 10x minus 1 को 2 times करेंगे. So only part this is left for you. Now our next question is, these are the word problem. Next 2-3 question will be word problem, then only a chapter will be over. See, question is, find two number whose sum is 27 and product is 182. Quadratic formula, quadratic equation will help us. Let's frame. फर्स्ट नंबर एक्स लिया मैंने, देखिए मैं अगर फर्स्ट नंबर एक्स ले लेता हूं, दूसरा नंबर मुझे पता नहीं है, सम 27 है, तो मैं आपको ये मुझे निकालना है, तो x को वहां जाएगा तो ये बन जाएगा 27 माइनस एक्स. ये सेकेंड नंबर कैसे आया आपको पता लगा ना, प्रोडक्ट इज 182, ये प्रोडक्ट लिखा ना. तो क्वेश्चन इज, प्रोडक्ट का मीनिंग होता है मल्टीप्लाई. फर्स्ट नंबर और सेकेंड नंबर को मैंने मल्टीप्लाई किया और 182 रखा, मल्टीप्लाई करते हैं. सो ये हो जाएगा 27x माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 182. अब एक्स स्क्वायर जो टर्म है ना वो नेगेटिव है, मैं अगर इनको सबको वहां पे ट्रांसपोज कर दूं तो जीरो यहां बन जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का 20x और प्लस का 82 यहां बन जाएगा. एग्री? नाउ यू नो व्हाट इज आवर नेक्स्ट टास्क. आवर नेक्स्ट, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, एक्स स्क्वायर माइनस 27x प्लस 182 और इसको मैंने जीरो रखा. टू नंबर सम माइनस 27 एंड प्रोडक्ट इज 182. यू नो इन दिस केस यू विल फेस ए डिफिकल्टी. And what is the difficulty here? Difficulty part is how to simplify, because we cannot easily tell. Here, quadratic formula definitely help us, but I will tell you next exercise mein. Number are 27 minus ka hai sum 36 aur product ye 9 le lete hain. So ye agar ho sakta hai kya? Nahin, ye to nahin ho sakta. So let me erase this one. So our next task is to find out question number 3 ka two number whose product and sum, and I got the number minus ka 13 minus ka 14. So let me simplify. So x square minus 14x minus 13x, inko maine kara, to product or multiplication ye aa raha hai. What is common here? x minus 14. What is common in these two? Minus 13 common lunga. Okay, sorry, I have to write equal to here. Why I am writing equal to? Because it zero hai.
तो जीरो लिखना पड़ेगा. सो दिस इज एक्स माइनस 14. आई होप आफ्टर दिस देर विल बी नो प्रॉब्लम. ये जो कॉमन ब्रैकेट है दिस आई विल मेक इट इन वन एंड इट विल बी एक्स माइनस 13. ओके, अब बात करते हैं इंडिविजुअली. एक्स माइनस 14 को भी जीरो रखा और एक्स माइनस 13 को भी जीरो रखा. सो यहां से मुझे मिला 14, यहां से मिला मुझे 13. सो देर आर टू नंबर, लेट मी क्रॉस चेक. फर्स्ट जो नंबर है वो हमारा हो जाएगा 14 और जो सेकंड नंबर है वो हो जाएगा 13. आई थिंक सम 20 क्रॉस चेक कर लिया हमने. सम इज कमिंग 27. नाउ वी आर लेफ्ट विद क्वेश्चन नंबर 4 and 5. दैट्स ऑल. सो लेट मी एक्सप्लेन दिस टू. Find two conjugative. Again, the conjugative meaning is continuous. First, I will write x, then x plus 1. I hope there is no problem. देखिए, sum of whose square, यानी कि पहला जो नंबर है उसका स्केयर, दूसरा जो नंबर है उसका स्केयर, इन दोनों का सम 365 है. लेट मी सिंप्लीफाई. ये एक आइडेंटिटी है. What is identity here? Identity है x का स्केयर प्लस 1 का स्केयर प्लस 2 इंटू एक्स इंटू 1 टू ए बी. So, मेरा जो पहला टास्क है इसको क्वाड्रेटिक बनाना. ये देखिए क्वाड्रेटिक बन गया 2x2, यहां से बचा प्लस 1 प्लस 2x और ये माइनस का हो जाएगा 365. सो व्हाट आई विल डू, फर्स्ट मेरा क्वाड्रेटिक रेडी है. अब आपने नोट करा दीज थ्री टर्म्स आर डिविजिबल बाय 2. अगर ऑल टर्म्स आर डिविजिबल बाय 2, व्हाट आई विल राइट, डिवाइड टू मेक इजी, डिवाइड बोथ साइड्स, ये बोथ साइड्स बाय 2 मैंने करा. तो एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स माइनस में 182 इज लेफ्ट. सो व्हाट आर द टू नंबर हुज सम. देखिए यहां पे अगर मैं वापिस से आपसे पूछूं तो यहां पे सम आना चाहिए 1 और प्रोडक्ट आना चाहिए माइनस 182. द नंबर आर सम एंड प्रोडक्ट शुड बी सेम. वेल 13 इसको मैं लिख देता हूं एक्स स्क्वेयर प्लस 14x माइनस 13x प्लस दिस इज माइनस 182. तो ये मुझे माइनस का 182 लिखना पड़ेगा. ऐड करने पर 1 आ रहा है, ये सर आ रहा है नंबर जो है 14 और माइनस 13 है. मल्टीप्लाई करने पे आ रहा है, बिल्कुल आई थिंक दिस इज करेक्ट. सो दिस इज सेम विच वी हैव डन अर्लियर. आई होप नाउ यू विल डू. सो दिस इज क्लास वर्क फॉर यू. Let's go for the next one. Question. Okay, now we will do question number 5. Okay, what is the question? In question, altitude of a triangle is 7 cm less than its base. Dekhi, hame base nahi given. Let the base of a triangle I consider is x. Ye base ho gaya. Now it is given that altitude is 7 cm less. So altitude is 7 cm and x minus 7. So let me write x minus 7. Hypotenuse longer side is given 13. So this is equal to 13. The question is find other two sides. So what I will do, I hope hypotenuse we know, altitude we know, base we know by Pythagoras theorem. What Pythagoras theorem state? Perpendicular plus base square is equal to hypotenuse square. I hope this we know. So what is perpendicular or mean altitude? So here perpendicular is x minus 7 ka whole square. What is base? X square, right? And this is the hypotenuse is 13 ka square. So let me simplify. So when I will open this with the help of identity, it will become x square minus 14x plus 49. I hope this identity you know. Identity I am using is a minus b whole square. This identity is equal to a square minus 2ab plus b square. I hope this part you know. Now, from this, what I will get? X square. Right hand side, what I am? 169. So, when I simplify, combine x square, yahan pe, these two, 2x square, minus 14x, plus ka 49, and minus ka 169. So, we get 0. So, do you remember, this the complete number, if on simplification, this is 169 minus 49 is plus, when I will subtract, minus 140 will come. Minus 120. I hope this is clear to you. Now these three terms are divisible by 2. So divide both sides by 2.
Why I'm dividing? Just to make it simpler. X square minus 7x minus 60, and this is equal to 0. So what are the number? I hope next step you will do. Sum of two numbers should be minus ka 7, and a product of two number minus ka 60. So the question is, what are these two number? So number are minus ka 12 and 5. So only thing, minus 12x plus 5x minus 60 is equal to 0. So these two you will put in one bracket, these two. I hope next part hai, x common liya, aap kar lenge. Iske baad easy hai. So let leaving this for you next wala. Or let me do only one step is left. So let me write x minus 12. This will be x plus 5. So there are two. Now let me explain here. The problem here is you will make a mistake in which number you will take. So that is a problem. So let me write here x minus 12. This is one bracket, or x plus 5. This is equal to 0. When I will put equal to 0, x will get 12 value here, or x will be at minus 5. Can a side be negative? Answer is no. So what is the answer? I will take x is equal to 12. So our one side will be 12, second will be 12 minus 7, that is 5, and this is 13 given. So this is the complete Pythagoras triplet. I hope this is clear to you. Now let's go for the next question. Okay. Question 6 is, in an industry, it was observed on a particular, किसी particular day की बात कर रहा है, cost of production was 3 more than twice the number of article produced on day. ये कहता है, अगर article produced मैंने X से assume किया है, तो उस दिन cost जो है, वो कहता है 3 more than twice the number. Twice का meaning होता है 2 times. 3 more का मतलब होता है plus 3. Agree? If the total cost on that is 90, देखिए हमसे ये कह रहा है कि इनको multiply कर देंगे ना, तो 90 rupees के बराबर होना चाहिए, rupees 90. So what I will do, जो हमें निकालना था ना, find the cost of one article, उसको मैंने x माना है. Let number of article produce x, और one article का भी उतना ही है. Find the number of article produced and cost of each, both are same. So I will multiply these two, x or 2x plus 3 equal to 0. X into, this is 2x square plus, okay, sorry, not 0, it is 90. 3x or minus 90. Two number whose product, I hope you will agree with me, whose product is, let me write sum. Sum is 3 and product is minus 180. So what are the two number? Two number are 15 and... in this case, the problem which comes to us is by what method we should do. So these two numbers are 15 or minus 12. 2x square plus 15x minus 12x minus 90. देखिए, अभी जो दो नंबर हैं वो 15 और minus 12 हैं. अगर आपको ये नहीं आता है, तो quadratic formula से कर लीजिए, उससे आपको हमेशा आ जाएगा. So इनको simplify किया मैंने, x is common. X plus, 2x plus 15 is left. यहां पे भी जो common है, वो common है, 6 लेते हैं common, minus का common लिया मैंने, तो ये भी हो जाएगा 2x plus में 15. This is equal to 0. So, दो bracket मेरे बने, 2x plus 15, this is first bracket, और x minus 6 is equal to 0, this is the second. Now, tell me, ये जो root बनेंगे, 2x plus 15, I will equal to 0. So what is x here? X आ गया minus 15 by 2. अब in this case, x minus 6 is equal to 0. तो x यहाँ पे आ जाएगा 6. Question is, which is the answer? कौन सा answer हम इसमें से लेंगे? My question is, find the number of article. Can number of article be negative? तो हम इसको discard कर देंगे. This cannot be possible. So what is the answer? Answer हो जाएगा 6. 6 is our answer. I hope ये आपको समझ में आया होगा. With this, our this video is over.